राम राम सारे भैया ने भाई। आज मैं आपको गैस चार्जिंग करना सिखाऊंगा कि गैस चार्ज कैसे की जाती है। गैस चार्ज करने से पहले हमें लीकेज चेक करनी पड़ती है। लीकेज पर होगी तो हमें वहाँ पर ब्रेजिंग करनी पड़ती है। ब्रेजिंग करते करते मैं आपको बताऊंगा। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, कमेंट करें भाई। सब भी भाई काम जो अच्छा सीखेगा, जो अगर वीडियो देखते हुए भी अच्छी तरीके से काम सीख लेगा तो भाई सारे काम आसान हो जाते हैं। ज़िंदगी में कोई भी काम ऐसा नहीं होता जो मुश्किल होता है। ये भाई मैं इसमें पहले सर्विस करके दिखाऊंगा। सर्विस करने के बाद आपको गैस डाल के दिखाऊंगा। गैस और सर्विस करना भी अनिवार्य होता है। अगर सर्विस नहीं करेंगे तो कई एसी ऐसे होते हैं जो रेगुलर कट मारना स्टार्ट कर देते हैं। अगर कट लगेगा तो कभी भी कूलिंग नहीं कर पाएगा। कूलिंग करने के लिए अच्छी तरीके से हमें सर्विस करनी पड़ती है। सर्विस के लिए भाई सर्विस मशीन भी आजकल तो सर्विस मशीन नहीं आती थी। पहले हम जब काम करते थे तो भाई हाथ से सर्विस करते थे, जिससे बेस्ट सर्विस होती थी और एसी भी लंबे चलते थे। आजकल सर्विस मशीन से सर्विस की जाती है। सर्विस मशीन से अगर सर्विस करेंगे तो देखो गंद कितनी आसानी से बाहर निकलता है। जो पहले एसी होते थे उसमें इतना गंद नहीं होता था। और आजकल हर जगह हम दिल्ली में देखते हैं कि इतने धूल मिट्टी रोड पर इतनी ज़्यादा उठती है कि देखो कितनी गंद निकल रहा है इसके अंदर से। तो एसी बताओ भाई कैसे काम करेगा। तो सर्विस भी करनी बहुत ही ज़रूरी होती है। अगर भाई आप मेरी इस वीडियो को अच्छे से देखोगे और अच्छी लगेगी तो भाई कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और बताएं कि भाई मैंने कोई चीज़ आपको अच्छी ही बताई है या बुरी बताई है। आप सभी बताएं कि कैसे ये काम करना काफ़ी आसान हो जाता है, जिससे नए बच्चे भी सीख सकते हैं। मेहनत करनी बहुत अनिवार्य है। आजकल के बच्चे जो हैं मेहनत कम और ज़्यादातर तो इधर उधर की बातें करते हैं। लेकिन कुछ वीडियो देखकर ऐसे बच्चे होते हैं जो नॉलेज प्राप्त कर लेते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है। अगर मैं इस वीडियो को लॉन्ग वीडियो में भी डालूँगा, जैसे आप गैस डालनी प्रॉपर और सर्विस करना सीख जाएं।